फ्रेंड्स, स्वागत है एक न्यू वीडियो में। इसका टॉपिक है रिंगटोन चेंज कैसे करें। फ्रेंड्स, मेरे पास है ओप्पो का फ़ोन। और फ्रेंड्स, अगर मेरे चैनल में पहली बार है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर। फ्रेंड्स, आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको सेटिंग को ओपन करना है और इसके बाद आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है और आपको इधर दिखेगा रिंगटोन, आप इस पर क्लिक करें, अलाउ पे क्लिक करना है और यहाँ पे रिंगटोन देखेंगे। जो भी आपको पसंद है वो सेट करेंगे। मैं थोड़े बहुत बजा के दिखाऊँगी आपके फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, मैं आपको सारे बजा के दिखा चुकी हूँ और मेरे को इनमें से प्ले टाइम पसंद आया और यहाँ से बैक करेंगे और आपका ये सेट हो चुका है, देख सकते हैं आप। और रिंगटोन सेट हो चुका है। इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंज कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, आई होप आप सीख जाओगे किस प्रकार से रिंगटोन चेंज करते हैं। फ्रेंड्स, प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करो। फ्रेंड्स, तब तक के लिए नमस्कार।